तो हेलो दोस्तों, गुड मॉर्निंग। आज के मिनी व्लॉगिंग की स्टार्टिंग भी हो गई है और मिनी व्लॉगिंग की स्टार्टिंग हो रही नहा धो के मंदिर की सफाई करने से। तो दोस्तों, मंदिर की सफाई करने के बाद मैं यहाँ पे पूजा करने लग गई हूँ। तो दोस्तों, मिलते हैं आपको पूजा करने के बाद। तब तक के लिए आप वीडियो में बने रहो। तो दोस्तों, पूजा करने के बाद अब मैं घास के लिए जा रही हूँ और आज का मौसम दिखाती हूँ दोस्तों। तो ये रहा आज का प्यारा सा मौसम। तो दोस्तों, उसके बाद सीधे शाम की वीडियो बन रही है क्योंकि उसके बाद टाइम नहीं लगा और हमारे के पास के मंदिर में यहाँ पे दिया लगाने के लिए। तो दोस्तों, मैं आपको अपनी स्कूल दिखाती हूँ जहाँ से हमने 12th पास आउट किया है दोस्तों। तो दोस्तों, यहाँ पे इसके थैले में तेल की शीशी थी, इसे पता ही नहीं चला कि उसका ढक्कन ढीला हो गया और उसका पूरा तेल जो है नीचे गिर गया था दोस्तों। उसके बाद हम घर आके मैंने हाथ मुँह धो के मैं यहाँ पे रात की पूजा करने की तैयारी कर रही हूँ दोस्तों। और यहाँ पे रही मेरी हरियाली दोस्तों और यहाँ पे मम्मी बना रही है रोटी। मैं पूजा करके अभी आई हूँ दोस्तों। तो दोस्तों, कल मिलते हैं नेक्स्ट मिनी व्लॉग में।